हेलो फ्रेंड्स, तो अभी आप लोग देख सकते हो काफ़ी तेज़ बारिश आ चुकी है और बारिश में बच्चे नहा रहे हैं और एंजॉय कर रहे हैं। नहीं निकाला नहीं अभी तक पानी। तो अभी आप लोग देख सकते हो माशाल्लाह अल्लाह की रहमत बरस रही है। बारिश आ गई है आज हमारे अलीपुर में। ओह वाह, काफ़ी ज़्यादा बारिश है फ्रेंड्स माशाल्लाह। हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप? आज अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही प्यारा, बहुत ही ज़बरदस्त वीआईपी मौसम बना हुआ है। जैसे फोर्ट मिंड्रू का है ना, वैसे है। आज रात में बारिश हुई थी। अभी बारिश होने के बाद आज हम लोग शहर का विज़िट करते हैं छोटा सा, और देखते हैं बारिश आने के क्या असरात हैं। पानी है रोडों के ऊपर या नहीं है, लेकिन बारिश बहुत ज़्यादा थी। लेट्स गो फ्रेंड्स, स्टार्ट द वीडियो। चलते हैं और वीडियो भी बनाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला की रहमत शुक्र और करम के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करता हूं। अभी तक जिस भाई ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें। फ्रेंड्स वेलकम टू अनदर व्लॉग। लेट्स गो स्टार्ट। तो फ्रेंड्स अभी आप लोग देख सकते हो मैं अभी अपनी टेस्ला पर हूँ और मैं जा रहा हूँ शहर का विज़िट करने के लिए। ये देखें यहाँ पर काफ़ी बारिश का पानी है। ओह वाह, अभी हम लोग निकल पड़े हैं। ये मनान गार्डन टाउन का एरिया है ये वाला। यहाँ पर तो हमें पानी मिला है फ्रेंड्स। अभी आगे चलते हैं सिटी में, उधर चलकर देखते हैं क्या सिचुएशन। तो किसको कहा जाता है इस जगह को फ्रेंड्स, तो यहाँ पर बिल्कुल नॉर्मल है। बारिश तो आई है लेकिन पानी यहाँ पर जमा नहीं है। आई लव अलीपुर यहाँ पर ये लिखा हुआ फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स अभी आप लोग देख सकते हो सिचुएशन बारिश के बाद। अभी कुछ पानी है, थोड़ा बहुत है, ज़्यादा नहीं है। और हम लोग अपने टेस्ला पे हैं। हमने कहा कि शहर का विज़िट कर लें। तो आज है भी संडे, देख सकते हो माशाअल्लाह बुजुर्ग क्रॉस कर रहे हैं ये साइड। ये जो एरिया है यहाँ पर जो होटल है मूड एंड फूड, ये वाला होटल है। और उसके सामने पानी पानी, इधर आगे तो बहुत ज़्यादा पानी है फ्रेंड्स। नहीं निकाला नहीं अभी तक पानी। फ्रेंड्स तो अभी आप लोग देख सकते हो काफ़ी तेज़ बारिश आ चुकी है और बारिश में बच्चे नहा रहे हैं और एंजॉय कर रहे हैं। कैसा लगा बारिश में? गंजे इधर आ, अच्छा लगा ना? अरे फ्रेंड्स देखें अभी बच्चे एंजॉय कर रहे हैं। काफ़ी तेज़ बारिश है, देखें। हाँ। गंजे तो फ्रेंड्स काफ़ी तेज़ बारिश आ रही है और हम लोग इसके नीचे छुपे हुए हैं
और हम लोग पुरसकून हैं। आप लोग देख सकते हो ये सामने शेड बना हुआ है, तो अभी बच्चे लोग तो अभी पार्टी कर रहे हैं, नहा रहे हैं। माशाअल्लाह, अल्लाह की रहमत बरस रही है, तूफानी बारिश।